फ्रेंड्स नमस्कार, आप देख रहे हैं एस सोनू MKB यूट्यूब चैनल। और आज मैं आपके लाया हूँ गर्मी का सीज़न का लेटेस्ट आइटम मिनी कूलर फैन। ये आप देख सकते हैं, ये पिछले साल गर्मी में रिलीज हुआ था और इस साल बिगड़ के भी आ गया हमारे रिपेयरिंग में। तो बिना देर के आपको हम फुल डिटेल और फिर दिखाई देते हैं कि आप खराब पड़ी कूलर को कैसे बनाएंगे। चलता है मोबाइल के अडाप्टर से कनेक्ट करके, ये पिन लगती है यहाँ पर। आप बैटरी से भी चला सकते थे इसको, फिर लगी थी इसमें 3 और ये जो थी हाई स्टोरेज थी। आज इसमें बर्फ भर के बर्फ डाल देंगे अंदर और ठंडे ठंडे आप हवा का मजा ले सकते थे। ये चीज़ लेटेस्ट आइटम है। आइए आज मैं आप इसको रिपेयरिंग दिखाता हूँ। अब ये लाइट देने पर चल नहीं रहा, देखिए तो हम लाइट देते हैं। लाइट दिया इसका है, ऑन करते हैं। देखिए यहाँ से ये वायर लगा चुके हैं और यहाँ पर तो ये हमने चार्जर को लगा चुका है। इसको खोलते हैं, खोलने के लिए खोलते हैं। बैक साइड में आएंगे, बैक साइड देखेंगे आपको यहाँ साइड में खोलने के बाद ये निकल जाएगा। जहाँ तक इसकी गड़बड़ी है मोटर से होगी या तो वायरिंग कंप्लीट होगी, देखते हैं। आप स्क्रू ड्राइवर का इस्तेमाल करेंगे, स्क्रू ड्राइवर जो होगा स्टार्ट की होगी। साथ ही साथ आपको एक बात और कहना चाहेंगे कि हमारा वीडियो अंत तक आप देखते ही हैं। आप हमारे वीडियो को लाइक भी कर रहे हैं, हमें बहुत खुशी मिलती है। साथ ही साथ आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें, इससे हमें और भी हौसला मिलता है नए नए वीडियो पोस्ट करने का और हमारा विश्वास बढ़ता रहता है। ये हम खोल चुके हैं, देखिए खोलने के बाद कुछ ऐसे अलग हो जाएगा। देखिए सारे पुर्जे जो है इसके अलग हो गए। ये जो है इसकी मोटर है, इसको हम चेक करेंगे कि ये शॉर्ट तो नहीं हो गया। बाकी इसमें ये कनेक्शन है, इसमें जो फॉल्ट है मोटर जो है फंस रही है। अब हम वोल्टेज दे रहे हैं मल्टीमीटर के सहायता से 6 वोल्ट सप्लाई बना करके, तो मोटर जो चल रही है और हल्का हल्का फंस रही है। इसके लिए इसकी हम इस पोर्शन को देखेंगे कौन सा पार्ट जो है फंस रहा है। तो फ्री कर दिया गया है और ये देखिए चलना भी स्टार्ट हो गया, हवा भी दे रहा है, बहुत अच्छी हवा दे रहा है। जो पार्ट थी जो था फंस रहा था, इसको तेल और डाल करके फिल्टर कर दिया जाएगा और ये सब सही हो जाएगा। टेस्ट करते हैं हम। तो फ्रेंड्स बंद करके चालू हो गया और देखिए ये रुक गया। जब चलाते हैं तो इस तरह आप मिनी कूलर को बना सकते हैं। मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अच्छा होगा लाइक और शेयर जरूर करें। और साथ ही साथ आप लिंक बता रहे हैं मिनी फैन भी लाए हैं हम, मार्केट में 150 के आसपास मिल रहा है और इसे आप किसी मोबाइल चार्जर से कनेक्ट करके तार जुड़ करके आप चला सकते हैं। इसको भी हम बनाए हुए हैं, इसको भी देखिए इसका भी टेस्ट ठीक है।